नमस्कार साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल माँ नर्मदेश्वर शिवलिंग आर्ट में मैं शिव केवट आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। आज हम इस वीडियो में अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग के बारे में बात करेंगे। यहाँ जो सामने आपको शिवलिंग, तीन शिवलिंग दिख रहे हैं, अखंड शिवलिंग अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग कहलाता है। अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग का मतलब होता है कि पूर्ण रूप से जुड़ा हुआ, मतलब इसमें जलाधारी और शिवलिंग दोनों एक ही पत्थर का बना हुआ है। ये देखिए, आप देख सकते हो, इसको मैं इधर से भी दिखा देता हूँ आपको। यह संपूर्ण रूप से एक ही पत्थर से बना हुआ होता है और नर्मदा जी के पत्थर में बहुत ही अच्छे अच्छे अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग बनाए जा सकते हैं। ये तीन एग्जांपल के रूप में आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये शिवलिंग आप देख रहे हो, इसमें ये मिक्स रूप से है ब्राउन कलर में और इसमें दो तीन कलर मिक्स है। आप देख सको कितना सुंदर लग रहा है। दूसरा आप अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग देखिए, ये संपूर्ण रूप से सफ़ेद है नीचे से ऊपर तक और ऊपर का टॉप जो है ये देखिए, ये थोड़ा हल्का सा ब्राउन कलर में है और उसके ऊपर थोड़ा सा पीले कलर का है। बहुत ही सुंदर लग रहा है शिवलिंग, अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग आप देख सकते हैं इसको, ये देखिए। उसी प्रकार ये तीसरा अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, यह अर्धनारेश्वर फार्म में आधा भाग इधर का रेड कलर का, इधर थोड़ा वाइट कलर का, आप देख सकते हो। ये अर्धनारेश्वर फार्म में अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग, ये तीनों अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग बहुत ही सुंदर है, आप देख सकते हो तीनों अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग को। और इसी तरह के अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग आपको चाहिए हो तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन नंबर पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। यह अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग 3 इंच के है, यह 4 इंच, 5 इंच, 6 इंच, 8 इंच, 10 इंच, जितना बड़ा साइज चाहिए उतना बड़ा मिल जाएगा, लेकिन 2 फीट से ज़्यादा बड़ा साइज नहीं मिल पाएगा। यह अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग अपन घर के साथ साथ मंदिर में भी रख सकते हैं और बहुत जगह मंदिरों में अखंड नर्मदेश्वर शिवलिंग गया हुआ है। पहले मार्बल का चलता था लेकिन मार्बल की उतनी मान्यता नहीं है जो कि माँ नर्मदा की है। आपको मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा माँ नर्मदा के शिवलिंग की मान्यता के बारे में। कृपया जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को शेयर जरूर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर।